इब्राहिम सलाम की उम्र तारीख के मुताबिक लगभग 90 साल हो चुके थे। आपने एक दफा देखा कि एक बंदा अपने बेटे से प्यार कर रहा है उसको उठाया हुआ है तो आपने भी दुआ की कि रबी हबली मिनसाही है हर वक्त यह दुआ करते रहना चाहिए क्या बारी ताला मुझे नेक और साले औलाद अता फरमा आपने भी दुआ की के रबी हबली मिनसिन के बारी ताला मुझे नेक और साल औलाद तँ फरमा तो आपकी बीवी जो थी हज़रत सारा रद्ल तनगा आपने आपकी ये दुआ भी सुन ली और आपकी ये चाहत ये आरजू ये ख्वाहिश उन पर जाहिर हो गई तो आपने हज़रत इब्राहीम सलात वाम को अर्ज की कि मेरे जिसम से तो आपको औलाद नहीं मिलनी आप ऐसा करें कि हाजरा से निकाह कर लें शायद रब तला आपको औलाद जैसी नमत से नवाज दे तो आपने निकाह फरमा लिया दुआ कबूल हुई तो रबा ने नब्बे साल की उम्र में नबे साल के बाद इतना अरसा गुजारा बुजुर्ग हो गए उम्र का पिछला हिस्सा नब्बे साल रब तला ने दुआ कबूल फरमाई और हज़रत सैदना इसमाइल अलात वाम जैसा ख़ूबसूरत बेटा अता फरमाया वो बेटा कि जिसकी पेशानी पर नूर मोहम्मद ही चमकता था इतना ख़ूबसूरत कि अपनी मिसाल वो आप रखते थे उसके बाद हज़रत सैदना इब्राहीम सलात वसलाम अपने उस बेटे के साथ बड़ी मोहब्बत करने लगे बड़ी चाहत हो गई बड़ी उल्फत हो गई ये कुरान मजीद में भी है कि इन नमाकुम व अलाद कम फितना कि तुम्हारा माल और तुम्हारी औलाद तुम्हारे लिए फितना है अगर तुम इससे ज़्यादा मोहब्बत करोगे तो जब रब तला ने एक आजमाइश से निकाला बेटे जैसी नेमत से नवाजा फिर एक और आजमाइश आ गई हुक्म हुआ कि ए इब्राहिम अपनी बीवी हाजरा और अपने बेटे इस्माइल को जो अभी दूध पी रहा है भी वादन गैर जे ज़र वादिय गैर ज़र में छोड़ के आओ जहाँ पर ना कोई खेती है ना कोई पानी है ना कोई गंदम है ना कोई इंसान है जंगल बयाबान सहरा ही सहरा लिहाजा ऐसा करो अपनी बीवी को और अपने बच्चे को उस जगह पर छोड़ के आओ एक और इम्तिहान आ गया तो आपने आगे से ये सवाल नहीं किया कि बार ताला आपके हुक्म पर मैं अपने बच्चे को और अपनी बीवी को उधर छोड़ के आऊँ तो ये करेंगे क्या ना वहाँ पर कोई बंदा ना वहाँ पर कोई जानवर ना वहाँ पर कोई परिंदे ना पानी ना वहाँ पर कोई फसल खेती बाड़ी कुछ भी नहीं है तो ये बच्चा और उसकी माँ ये वहाँ पर कैसे रहेंगे ये सवाल नहीं किया बल्कि रब तला के हुक्म पर लब्बई किया और अपनी बीवी को और अपने बेटे को लिया और उस जगह पर छोड़ कर आए जहां पर हुक्म हुआ जहाँ पर आज सफा और मरवा है वहाँ पर छोड़ कर आए और फिर जब रब तला इम्तहान लेता है और बंदा उसमें कामयाब हो जाता है तो फिर रब तला फरमाता इन सफ़ा वल मरवा तमिन श बेशक सफा और मरवा अल्लाह ताली की ख़ास निशानियों में से निशानियां हैं जहाँ के राम जाते हैं तो सात मरतबा चक्कर लगाने पड़ते हैं तो हज़रत हाजरा रदील का और आपका नौ मौलूद बेटा हज़रत अलैहि सलाम आपको वहाँ पर छोड़ा तो आपने एक मशकीज़ा जिसमें पानी था और चंद खजूरें हजरत हाजरा को दी और वहाँ से रवाना होने लगे पीछे से आपने आवाज़ लगाई कि ए इब्राहिम हमें यहाँ पर छोड़ के जा रहे हो किसके सहारे छोड़ के जा रहे हो और हम यहाँ पे क्या करेंगे तो आपने आगे से कोई दिलासा नहीं दिया कोई और बात नहीं की सिर्फ इतना बोला कि रब का हुक्म है और रब का बंदा जो है उसकी बंदी को यहाँ पर छोड़ के जा रहा है तो फिर आप भी आगे से फरमाने लगी अर्ज़ करने लगी कि अ इब्राहीम अगर ये मेरे रब का हुक्म है अगर मेरे रब ने फरमाया है कि मेरी बंदी को फलाँ जगह पे छोड़ के आ अगर मेरे ये रब की चाहत है तो उसकी बंदी उसकी इस रज़ा में राज़ी है हमारा रब हमें ज़ाये नहीं फरमाएगा और यहाँ पर एक पते की बात यह है कि जब हमारे चार से पाँच बच्चे को अगर हमें कोई कह दे कि यार एक बच्चा जो है वो हाफिज़ कुरान बना दो एक बच्चा मौलवी बना दो फिर हम क्या कहते हैं ये खाएगा कहाँ से वो बच्चा जो होता है वो अगर सयान समझदार हो तो वो भी कहता है कि मैं खाऊँगा कहाँ से मेरे पास पैसा कहाँ से आएगा क्या करूँगा मैं और ये भी हकीकत बात है जो दीन के ख़ाद होते हैं जो दीन की ख़दमत करते हैं जो रब तला के रास्ते में सिद के दिल से चलते गए मेरा ये ईमान और अकीदा है और मैंने भी देखा है कि वो ऐसे ऐसे खाने खाते गए कि शायद किसी और को मैसर आते हों तो हज़रत सैदना इब्राहीम सलात वसलाम भी इसी बात पर यकीन रखते थे कि जब रब तला का हुक्म आ जाए तो फिर आगे कोई चीज़ रहती नहीं तो आपने अपने नौलूद नौ बच्चे को और अपनी बीवी को वादिय गैर जर में छोड़ा जहाँ पर कुछ भी नहीं था लेकिन आज देखें मुल्क पाकिस्तान से बंदे वहाँ पर गए सैंतालीस हज़ार या इससे भी ऊपर एक वक्त था कि वहाँ पर कोई बंदा भी नहीं था लेकिन रब की रज़ा पे राजी रहे तो आज हालत ये है कि एक एक मुल्क से लाखों की तादाद में लोग वहाँ पर हज करने के लिए जा रहे हैं ये आजमाइश का सिला था